सहारनपुर के बिहारीगढ़ में नए बने फ्लाईओवर पर पहले ही बारिश में निर्माण की गुणवत्ता पर सवाल उठने लगे हैं। स्थानीय लोगों का आरोप है कि बारिश रुकने के घंटों बाद भी फ्लाईओवर के पाइपों से लगातार पानी टपकता रहता है, जिससे सड़क पर जलभराव और गड्ढे बनने लगे हैं। लोगों का कहना है कि जल निकासी की व्यवस्था ठीक नहीं होने से राहगीरों और वाहन चालकों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। मामले को लेकर स्थानीय लोगों ने निर्माण कार्य की जांच और जिम्मेदारों पर कार्रवाई की मांग की है। वहीं प्रशासन ने मामले की जांच कर आवश्यक कार्रवाई का आश्वासन दिया है। इस न्यूज में इतना ही। अन्य खबरों के लिए जुड़े रहिए ITN नेशनल के साथ।